सर्दियों में सबसे आम समस्या है खांसी सर्दी। कई लोग नहीं जानते हैं कि सर्दी जुखाम में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। इसी वजह से खांसी जुखाम की समस्या जल्दी ठीक नहीं होती है, बल्कि और भी अधिक बढ़ जाती है। जो लोग इससे जागरूक नहीं हैं, वे सबसे पहले खांसी जुखाम की दवा तलाशते हैं। खांसी में क्या नहीं खाना चाहिए, अगर ये पता हो तो इससे काफ़ी हद तक बचाव किया जा सकता है। इसके साथ ही सबसे अहम है कि आपको ये पता हो कि खांसी में क्या खाना चाहिए। खांसी जुखाम एक बहुत आम समस्या है। मौसम बड़ी तेज़ी से बदला है। हमारा शरीर एकदम से बदले मौसम में एडजस्ट नहीं कर पाता, इसलिए हमें सर्दी खांसी जैसी समस्याएं हो जाती हैं। खांसी के बारे में कहा जाता है कि यह अपने आप में कोई रोग नहीं है, बल्कि दूसरे रोग का लक्षण है। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं सर्दी खांसी में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं। तो दोस्तों, पहले जानते हैं सर्दी खांसी में इन फूड्स का सेवन है फ़ायदेमंद। कई लोग जुकाम खांसी में केला खाना बंद कर देते हैं। उन्हें लगता है कि इससे शरीर में कफ बढ़ता है, जिससे जुकाम देरी से ठीक होता है। लेकिन हम आपको बता दें कि केले में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है और यह शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। इसके साथ ही इसमें मौजूद इलेक्ट्रोलाइट्स और मिनरल्स बॉडी में इम्यूनिटी बढ़ाते हैं। इसलिए जुखाम खांसी में केले का सेवन बंद ना करें। सर्दी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए आप शहद का सेवन कर सकते हैं। चाय या गर्म नींबू पानी में शहद मिलाकर पीने से खांसी में काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। शहद गले में खराश को शांत करने के लिए अच्छा माना जाता है। गुड़, यह नुस्खा भी सर्दी खांसी की समस्या से राहत दिलाने में फ़ायदेमंद माना जाता है। सर्दी खांसी से छुटकारा पाने के लिए गुड़ को अदरक के साथ गर्म करके खाना चाहिए। दालचीनी, खांसी में दालचीनी का सेवन बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके लिए शहद और दालचीनी को मिलाकर इनका पाउडर बना लें और फिर पानी में मिलाकर इसको पिएं। आप खांसी जुखाम के लिए सर्दियों में कच्चा लहसुन, अनानास और लौंग का भी उपयोग कर सकते हैं। अब जानें सर्दी खांसी में इन फूड्स को खाने से आपको परहेज करना चाहिए। दूध, एक स्टडी के मुताबिक सिर्फ कुछ ही लोगों को जुकाम खांसी में दूध पीने से कफ की परेशानी होती है। सिर्फ दूध ही नहीं, बल्कि डेयरी प्रोडक्ट्स भी कफ बनाते हैं। इसलिए दूध पीकर खुद ट्राई करके देखें। अगर आप भी उन्हीं में से हैं जिनको दूध पीने से आराम नहीं बल्कि कफ बढ़ता है, तो इसे अवॉइड करें।